पार्ट लगाए पीछे का और गाड़ी में ऐसा लुक निकल के आ रहा है ना, ऐसा ब्रांड न्यू हो रही है। ये हमारे लक्की भाई फिटिंग कर रहे हैं, हर वीडियो में दिखाता हूँ मैं आपको। देखो अलग ही लुक आ रहा है पीछे से, ऐसा लग रहा है ना, पता नहीं कैसा लग रहा है, खुद देखो। है नहीं है तुम्हारे भाई के हाथों में जादू? सपोर्ट करो यार, अपनी दुकान खोलनी है जल्दी जल्दी।